क्या आपका बच्चा बदलते मौसम की वजह से लगातार खांसी से जूझ रहा है? क्या खांसी की वजह से आपका बच्चा रात में जागता रहता है? कम उम्र में लंबे समय तक दवा लेने से कभी-कभी अनचाहे दुष्प्रभाव हो सकते हैं। यहाँ कुछ हल्के घरेलू उपाय दिए गए हैं, जो आपके बच्चे की खांसी को कम करने में मदद कर सकते हैं। 100 ग्राम अजवाइन लें और उसे एक साफ सूती कपड़े में रखें। कपड़े को कसकर बांधकर पोटली बना लें। पोटली को तवे या कढ़ाई में कुछ मिनट तक गर्म करें। यह सुनिश्चित करने के लिए तापमान की जांच करें कि यह आरामदायक रूप से गर्म और छूने के लिए सुरक्षित है। कफ और खांसी से राहत पाने के लिए गर्म पोटली को अपने बच्चे की छाती और पीठ पर धीरे से लगाएं। अरंडी के तेल की 2 से 3 बूंदें लें और उन्हें सीधे अपने बच्चे के पैरों के तलवों पर लगाएं। तेल को त्वचा में अवशोषित करने के लिए तलवों पर धीरे से मालिश करें। सर्वोत्तम परिणामों के लिए अपने बच्चे के सोते समय इस प्रक्रिया को 2 बार दोहराएं। यदि आपका बच्चा जाग रहा है तो सावधान रहें, क्योंकि अरंडी का तेल पैरों को फिसलन भरा बना सकता है और फिसलने का खतरा बढ़ सकता है। एक छोटे कटोरे में एक बड़ा चम्मच शहद लें। एक इलायची लें, उसके बीज निकाल दें और उसे बारीक पीस लें। एक जायफल लें और उसे शहद के साथ चक्की पर धीरे से रगड़ें। बस 3 से 4 बार रगड़ना ही काफी है। सभी चीजों को तब तक अच्छी तरह मिलाएं जब तक आपको एक चिकना मिश्रण न मिल जाए। मिश्रण को 3 बराबर भागों में बांट लें। अपने बच्चे को दिन में 3 बार, सुबह, दोपहर और रात, एक-एक भाग दें।